अस्सलामुअलैकुम जी फ्रेंड्स, अगर आप भी मेरी तरह एक यूट्यूबर हैं, अगर आपका भी एक यूट्यूब चैनल है, अगर आपका कॉमेडी चैनल है, एंटरटेनिंग चैनल है, या आप कोई ऐसी वीडियो बनाते हैं जिसके अंदर आपको साउंड इफ़ेक्ट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है। साउंड इफ़ेक्ट से होता क्या है कि वीडियो में बहुत ज़्यादा क्वालिटी आ जाता है, वीडियो का कंटेंट बहुत वीआईपी हो जाता है। जो व्यूअर होते हैं वो देखकर खुशी महसूस करते हैं, एंटरटेन होते हैं साउंड इफ़ेक्ट से। तो इसीलिए मैंने आज आपको सिखाऊंगा कि मोबाइल के ऊपर आप कैसे साउंड इफ़ेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं, वो भी बिना कॉपीराइट इशू के। उसे आप वीडियो में एडिट करोगे तो उससे किसी भी किस्म का जो कॉपीराइट इशू है वो नहीं आएगा। वो कॉपीराइट फ्री इशू फ्री वो साउंड इफ़ेक्ट्स हैं, हर किस्म का साउंड इफ़ेक्ट्स हैं। ये ऐसा ही है। अगर आपको इन साउंड इफ़ेक्ट्स के बारे में जानकारी हासिल करनी है कि आप ये कैसे डाउनलोड किए जाते हैं मोबाइल से, तो प्लीज़ इस वीडियो को एंड तक देखिए ताकि आपको ये पता लग सके कि आप कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो जी फ्रेंड, मैं अपने मोबाइल स्क्रीन पे आ चुका हूँ। अब सिंपली हमें जाना है क्रोम ब्राउज़र में जाने के बाद हमें सर्च करना है यूट्यूब लाइब्रेरी, यूट्यूब ऑडियो लाइब्रेरी सर्च करके आपको जो ये पहले वाला पेज नज़र आ रहा है इसके ऊपर क्लिक करना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आपके सामने ऐसा इंटरफेस नज़र आएगा। जी गाइस, ये देखें आपके सामने बहुत से म्यूज़िक आ चुके हैं, साउंड इफ़ेक्ट्स भी हैं। ये फ्री म्यूज़िक है, फ्री म्यूज़िक आप सर्च कर सकते हैं। स्लोली जैसे गाना है वो, बाकी ऐसे ही हैं। बाकी ये साउंड इफ़ेक्ट्स हैं। उसके बाद आप जो भी किसी भी किस्म का साउंड इफ़ेक्ट सर्च करना चाहते हैं तो आप इधर से सर्च कर सकते हैं। कोई भी डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप डाउनलोड कर सकते हैं इधर से। ऐसे डाउनलोड करेंगे तो ये आपका डाउनलोडिंग हो रही है। और एक और बात कि आपको इधर से कैटेगरी मिल जाती है। आप कैटेगरी में जो मर्ज़ी जिस किस्म का आप लेना चाहते हैं साउंड इफ़ेक्ट, ये ऐड आ गया। जी ये देखें, आपको एनिमल्स वाले मिल जाएंगे, क्राउड्स वाले, डोर्स वाले। ये क्राउड्स वाले देखें, इसके ये हैं बैटल। कुछ मिनट के हैं, कुछ सेकंड के हैं, कुछ मिनट के हैं। आप इधर से सिंपली डाउनलोड भी कर सकते हैं। और इसका बड़ी बात तो ये है कि इसके ऊपर कोई कॉपीराइट इशू नहीं आता, ये बिल्कुल फ्री है। और इससे बड़ी बात क्या हो सकती है कि हमें ये फ्री मिल रहे हैं। तो गाइस, इस्तेमाल करें और अपने वीडियो का कंटेंट अच्छा बनाएं। ओके। तो जी फ्रेंड्स, कैसी लगी मेरी ये वीडियो? अगर पसंद आई है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए दोस्तों के साथ। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कीजिए ताकि डेली की डेली आप तक मेरी अपडेट पहुंचती रहे बज़रिया नोटिफिकेशन। और अगर आपको कोई भी किसी भी किस्म का क्वेश्चन हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। और आपको अगर किसी भी किस्म की वीडियो चाहिए तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, मैं उसी टॉपिक पे वीडियो बनाऊंगा। चलो गाइस, आज के लिए इतना ही, और अगली वीडियो में मिलते हैं। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।